So now, how can propriety of internal check system be known? तो इंटरनल चेक सिस्टम की प्रॉपर्टी कैसे जान सकते हैं? सी हाउ कैन चलो इंटरनल चेक सिस्टम की प्रॉपर्टी कैसे जान सकते हैं, कैसे हम उसे मेजर कर सकते हैं? तो सी टू डिटरमाइन वेदर द इंटरनल चेक सिस्टम इज प्रॉपर और नो, वन शुड आस्क क्वेश्चन एस शोन इन द प्रिंसिपल्स ऑफ इंटरनल चेक सिस्टम. If the answers to the questions are positive, see, our previous question is the principles of internal check system. तो आपको ये principle के बारे में question पूछना है. अगर आपका answer affirmative हो, मतलब positive हो, then it can generally be said that internal check system is proper and efficient. And if answers are negative, अगर आपके answers negative आते हैं, तो to that extent internal check system is imperfect or improper. चलो now advantages और importance of internal check. तो following are the advantages of strictly implementing the internal check system. तो number one, employees errors can be detected and can be prevented in future. Number two, employees fraud can be detected and prevented in future. Then number three, it can be specifically pinpointed as to who is responsible for error and fraud. Then number four, every monetary transaction is precisely, correctly and immediately noted. Number five, the accounting system has been arranged in such a manner that annual accounts can be rapidly prepared. Number six, as one employee's task is verified by another employee, one kind of moral check is maintained over them. Number seven, the employee's responsibility is specified so that he can be aware about his task and duty. It increases his efficiency. The administrator or manager of the organization remains tension-free. तो देखो organization के जो administrator है, manager है, वो लोग tension-free रह सकते हैं कि चलो internal control system है, हमें जो work को one employee will be verified by another employee independent. इसका मतलब हुआ कि there are no chances of fraud being committed. So they are able to concentrate on other important matters. And number nine, the organization in which strict implementation of efficient internal check system is done, auditor can carry out his task easily and speedily. तो जिस organization में internal check system effective efficient है, वहां का auditor भी अपना काम जो है वो चलो now limitations or disadvantage of internal check. तो following आपके limitations or disadvantage of internal check by blindly following it. तो see अगर आप internal check system को blindly follow करते हैं, तो there are certain limitations, there are certain disadvantages. Number one, as the number of employees are less in small organizations,
system did not be developed for following the internal check system. And at the same time, by employing more employees, the cost would go higher. तो देखो जो small organizations होती है, छोटी संस्थाएं, तो उसमें क्या होता है? Number of employees are very less. तो अभी number of employees कम है, तो आप उसमें internal check system कैसे adopt करोगे? और अगर employees की संख्या बढ़ो, तो आपकी cost बढ़ जाए. Then next one is certain transaction like legal action. Reaching compromise in a case that require only a single person who can be entrusted with such task. तो देखो certain transactions जैसे जैसे कि legal action, तो legal action को obviously सिर्फ lawyer ही undertake कर सकता है. Moreover, where allocation of work has been done among several employees, if they continue to defraud the company, only then this system is proved futile. तो see, जब आपने work कुछ employee के बीच में divide किया है, अभी suppose ये सारे employees मिल जाए, decide कर लिया कि भाई हमें ये fraud commit करना है, तो such fraud cannot be caught by a most experienced auditor also. Then third one, if the administrator is overconfident about the strict implementation of efficient internal check system and does not properly supervise the accounting task, then he may have to suffer. तो अगर administrator overconfident internal check system की implementation के बारे में and if they does not properly supervise the accounting task, अगर वो अपना accounting task properly supervise नहीं कर रहा है, then he may have to suffer. If auditor limit is holding problem, believing that strict internal check system has been efficiently implemented, then sometimes he may be put in the trouble. तो काफी टाइम वो खुद ट्रबल में आ सकता है. तो इन दीज वे आफ्टर एग्जामिनिंग द एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज, इट वुड बी प्रॉपर टू से दैट इंटरनल चेक इज बोथ अ पिटफॉल एंड अ सेफगार्ड. तो इंटरनल चेक सिस्टम है वो आपके लिए पिटफॉल भी है, मतलब एक खड्डा भी है. अगर आप उसमें गिर गए तो बाहर नहीं निकल सकते. As well as it's a safeguard also, मतलब वो आपको protect भी करता है, वो आपको safety भी provide करता है. तो उसका कैसे use करना है, it all depends on you. देखो exam में अगर ये statement पूछे कि internal check system is both a pitfall and a safeguard, it means कि आपको introduction में मैंने what is internal check system को introduce करना है, उसका small meaning बताता है. Then you have to give its advantage and limitations. So from both of these, you can check, you can say that it is a safeguard as well as a pitfall. So we cannot blindly rely on any internal check system. If it is used carefully, then it is a safeguard. But if it is trusted blindfolded, then it proves to be a hence, it is a good servant but bad master. चलो, now internal check system है auditing. तो before starting the auditing, the auditor may first of all find out whether any efficient internal check system has been successfully implemented or not. For that matter, the system is implemented just for the sake of so. तो सी ऑडिटर को ये भी चेक करना है कि इंटरनल चेक सिस्टम से दिखाने के लिए इंप्लीमेंट नहीं की गई है. बेस्ड ऑन द इंप्लीमेंटेशन ऑफ इंटरनल चेक सिस्टम ही वुड एक्सपांड और लिमिट हिज ऑडिट प्रोग्राम. तो इसके हिसाब से वो अपना प्रोग्राम एक्सपांड कर सकता है या लिमिट कर सकता है. इफ ही फाइंड्स दैट इंटरनल चेक सिस्टम इज सेटिस्फाइड, then auditing will become very easy.
particularly in a big organization, strict implementation of internal check system is inevitable. तो बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में इंटरनल चेक सिस्टम का इंप्लीमेंटेशन अनिवार्य. इफ इंटरनल चेक सिस्टम इन द ऑर्गेनाइजेशन हैज नॉट बीन इंप्लीमेंटेड और डिफेक्टिवली इंप्लीमेंटेड, देन ऑडिटर हैज टू गो डीप इनटू द डिटेल टू डिटेक्ट इट. देन ऑडिटर शुड एक्सपर्ट इज वन. तो अगर इंटरनल चेक सिस्टम डिफेक्टिव है या इफेक्टिवली इंप्लीमेंट नहीं की गई है तो ऑडिटर को अपना काम बनाना चाहिए, मतलब कि he has to go deep into each transaction. Where doubt is created about the error or flaw, जहां पर भी उसको ऐसा डाउट लगे कि यहां पर एरर हो सकती है, फ्लॉ हो सकता है, he has to go deep into the details to detect it. Even when internal check system has already been implemented, if need, they should go in deep into the transaction. तो उसको transaction में deep जाना चाहिए and find out the fact and reflect it properly in his report. तो उसको अपने report में ये properly show करना चाहिए. It can be said that with the implementation of the internal check system, his task might get easier. Even then, it should not be forgotten that even if internal check system is efficient or not, तो internal check system efficient है या नहीं, its implementation is done strictly or not. Auditor को ये check करना है कि उसका implementation strictly हुआ है कि नहीं हुआ. There is no difference in the responsibility of an auditor. देखो, internal check system effectively implement हुआ है कि नहीं हुआ है, इससे ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी जरा भी बिल्कुल कम नहीं होगी. As far as verification of accounts are concerned, the final responsibility lies with the auditor. तो verification concern है, तब तक final responsibility auditor की ही रहती है, मतलब ये should check करा. Depending on test taking or being ensured that internal check system is strictly implemented, if auditor becomes careless in auditing or avoid hard work, तो अगर auditor auditing में careless होता है, hard work avoid करता है, if any error or fault is detected later on, और अगर later on कोई भी error कोई भी fault मिले, then auditor should have to be ready for its outcome. Auditor को उसके आउटकम के लिए रेडी रहना चाहिए. तो हाउ एन ऑडिटर कैन रिलाई ऑन इंटरनल चेक सिस्टम डिपेंड्स ऑन द कंडीशन ऑफ बिजनेस, इट्स स्पेशलिटीज, ऑडिटर्स क्लेवरनेस, स्किल, एक्सपीरियंस, ऑन हिज डिसीजन पावर. इफ ऑडिटर डज नॉट फाइंड द इंटरनल चेक सिस्टम सेटिस्फाइड, अगर ऑडिटर को ऐसा लगता है कि इंटरनल चेक सिस्टम सेटिस्फैक्टरी नहीं, then he should mention it in his report. तो उसे ये बात अपने रिपोर्ट में मेंशन करनी चाहिए. चलो नाउ कंपैरेटिव डिस्कशन अबाउट इंटरनल चेक एंड इंटरनल ऑडिट. So let us see the comparison between these two.
चलो फर्स्ट वन इज दी डेफिनेशन. तो सी इंटरनल चेक सिस्टम मींस अरेंजमेंट ऑफ एम्प्लॉइज वर्क इन सच अ वे दैट एंटायर वर्क ऑफ नोटिंग डाउन दी ट्रांजेक्शन इज नॉट इंटरेस्टेड टू अ सिंगल पर्सन. तो ट्रांजेक्शन नोट डाउन की एंटायर रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी एक पर्सन को इसमें नहीं दी जाती है बट वर्क ऑफ वन एम्प्लॉय वेरीफाइड बाय अदर एम्प्लॉय. तो एक एम्प्लॉय का काम दूसरा एम्प्लॉय वेरीफाई करता है एंड ईच अदर्स वर्क मेक टू सप्लीमेंट. और इस तरीके से सारे एम्प्लॉयज के वर्क एक दूसरे के सप्लीमेंट्री प्रूव होते हैं. नाउ इंटरनल ऑडिट. तो इंटरनल ऑडिट में ऑडिट ऑफ द अकाउंट्स ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन इज डन बाय एन एम्प्लॉय ऑफ एंटिटी. तो ऑर्गेनाइजेशन का कोई एम्प्लॉय आपका अकाउंट्स ऑडिट करता है दैट इज कॉल्ड इंटरनल ऑडिट. इंटरनल ऑडिटर कीप्स अ क्लोज वॉच ऑन द अकाउंट्स एंड वर्किंग मेथड ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. तो ऑर्गेनाइजेशन की वर्किंग मेथड पे अकाउंट्स पे क्लोज वॉच. Then second one is working method. So it is such a kind of working method in which entity decides the method for every work. तो देखो internal check में entity decide करती है कि सारे काम कैसे होंगे किस method से होंगे. Internal audit in itself is a working method. Internal audit को देख method है. Now order of work in internal control. जैसे-जैसे अकाउंट्स राइट होते हैं साथ में वो चेकिंग होता है. दिस मींस दैट वर्क ऑफ राइटिंग अकाउंट्स एंड वर्क ऑफ एग्जामिनिंग द सेम इज डन साइमल्टेनियसली. तो इसका मतलब हुआ कि अकाउंट राइटिंग का वर्क एग्जामिनिंग का वर्क दोनों साइमल्टेनियसली मतलब एक साथ. जबकि इंटरनल ऑडिट में एग्जामिनिंग ऑफ अकाउंट्स टेक प्लेस आफ्टर द अकाउंट्स हैव बीन रिटन. तो अकाउंट्स को एग्जामिन होते हैं तो कि जब वो लिख दिए जाए उसके बाद में एग्जामिनेशन इज बीन कैरीड आउट. नाउ नंबर 4 प्रिवेंट्स एरर एंड फ्रॉड. सी इंटरनल कंट्रोल अकाउंट्स आर गेटिंग रिटन एंड साइमल्टेनियसली दे आर एग्जामिन. सो एरर एंड फ्रॉड आर प्रिवेंटेड. तो इसमें एरर और फ्रॉड प्रिवेंट है. जबकि इंटरनल ऑडिट में तो अकाउंट्स आर चेक आफ्टर दे हैव बीन रिटन सो एरर से फ्रॉड ऑफ अकाउंट्स आर डिटेक्ट. इंटरनल चेक में क्या होता है प्रिवेंट होता है. इंटरनल ऑडिट में क्या होता है इट इज डिटेक्टेड देन कंट्रोल. तो इंटरनल कंट्रोल सिस्टम आफ्टर राइटिंग ऑफ अकाउंट्स देयर इज नो चेक और कंट्रोल. तो इंटरनल चेक सिस्टम में वंस दी अकाउंट्स आर बीइंग रिटन उसके बाद में कोई चेकिंग कोई कंट्रोल नहीं. जबकि इंटरनल ऑडिटर एग्जामिन द रिटन अकाउंट्स सो चेक और कंट्रोल इज मेंटेन. देन अरेंजमेंट ऑफ वर्क इन इंटरनल कंट्रोल इज अरेंजमेंट ऑफ वर्क ऑफ एम्प्लॉय. एम्प्लॉय के काम का अरेंजमेंट. जबकि इंटरनल ऑडिट में इट इज एन अरेंजमेंट ऑफ वेरिफिकेशन ऑफ अकाउंट्स. तो अकाउंट्स वेरीफाई करने का एक अरेंजमेंट है. एक्स्ट्रा एम्प्लॉय इन इंटरनल कंट्रोल देयर इज नो नीड ऑफ अपॉइंटिंग एक्स्ट्रा एम्प्लॉय. तो एक्स्ट्रा एम्प्लॉय को अपॉइंट करने की कोई नीड नहीं है. इन इंटरनल ऑडिट स्पेशल एक्स्ट्रा एम्प्लॉयज हैव टू बी अपॉइंटेड. तो इंटरनल ऑडिट में आपको स्पेशल एक्स्ट्रा एम्प्लॉयज को अपॉइंट करना होगा. चलो इंक्लूजन इन इंटरनल कंट्रोल इंटरनल ऑडिट इज इंक्लूडेड. जबकि इंटरनल ऑडिट में इंटरनल चेक इज नॉट इंक्लूडेड. चलो नाउ इंटरनल चेक इन डिफरेंट ट्रांजैक्शंस. Thank you.
चलो तो इंटरनल चेक रिगार्डिंग केस ट्रांजैक्शन, सबसे पहले तो जो केस ट्रांजैक्शन है उसका इंटरनल चेक कैसे होता है। चलो इंटरनल चेक इज नॉट सेटिस्फैक्टरीली इंप्लीमेंटेड देन देयर इज अ पॉसिबिलिटी ऑफ एम्बेजलमेंट ऑफ केस, पर्टिकुलरली देयर इज मोर पॉसिबिलिटी ऑफ एम्बेजलमेंट ऑफ केस इन स्मॉल यूनिट। तो स्मॉल यूनिट में ये पॉसिबिलिटी ज्यादा है, स्मॉल यूनिट में क्यों ज्यादा है क्योंकि उसमें केशियर होल्ड मोर पावर एंड इंटरनल चेक इज वेरी लेस। तो टू प्रिवेंट सच अ सिचुएशन इंटरनल चेक सिस्टम रिगार्डिंग केस रजिस्टर मींस केस इनकम एंड केस एक्सपेंडिचर शुड बी फॉलोड एज शोन बिलो। तो नाउ सी फर्स्ट व्हेन केस इज रिसीव्ड द रिसीप्ट शुड बी इश्यूड फ्रॉम द प्रिंटेड रिसीप्ट बुक ऑफ द यूनिट। प्रिंटेड रिसीप्ट बुक में से ही आपको रिसीप्ट इश्यू करनी है। प्रिंटेड रिसीप्ट बुक में भी प्रिंटेड रिसीप्ट नंबर होने चाहिए, ऑथराइज्ड ऑफिसर को उसमें साइन करना चाहिए। नंबर टू, कैंसल रिसीप्ट शुड नॉट बी ड्रॉन, जो भी रिसीप्ट कैंसल हुई है उसको फाड़ के आप फेंक दो, ऐसा नहीं होना चाहिए। बट अ नोट शुड बी रिटन ऑन इट टू बी पेड एनी केस कैंसल एंड ऑथराइज्ड ऑफिसर शुड साइन। तो उस पे नोट लिख दीजिए कैंसल ऐसे बड़े राइटिंग एंड ऑथराइज्ड ऑफिसर को उसमें साइन करना चाहिए। अनयूज्ड रिसीप्ट बुक शुड बी पजेशन ऑफ रिस्पॉन्सिबल ऑफिसर। तो जो भी अनयूज्ड रिसीप्ट बुक है रिस्पॉन्सिबल ऑफिसर की कस्टडी में वो होनी चाहिए। देन नंबर थ्री, द पेमेंट ऑफ बिग अमाउंट शुड बी मेड बाय क्रॉस चेक एंड स्मॉल अमाउंट बाय कैश। तो इफ यू आर मेकिंग द पेमेंट ऑफ बिग अमाउंट तो वो चेक से करो, स्मॉल अमाउंट का ही पेमेंट कैश में करो। देन व्हाट इज पेमेंट ऑफ स्मॉल अमाउंट कैश रजिस्टर विद इंप्रेस सिस्टम, जैसे चाय पानी का खर्चा स्टेशनरी जेरोक्स का, तो उसके लिए इंप्रेस सिस्टम को कैटिगरीज मेंटेन करना चाहिए। द अकाउंट्स रिटेन बाय सब कैशियर शुड बी चेक एवरी मंथ बाय द चीफ कैशियर। तो ये इंप्रेस कैश को संभालता है सब कैशियर, चीफ कैशियर को मंथली और रजिस्टर चेक करना चाहिए। ओनली देन चेक फॉर द नेक्स्ट मंथ्स एक्सपेंस शुड बी इश्यू, और उसके बाद में ही आपको नेक्स्ट मंथ एक्सपेंस का चेक इश्यू करना चाहिए। The right to open daily post should be with the responsible official. तो daily जो correspondence आता है, post आता है, envelope आते हैं, वो सिर्फ responsible official ही open करना चाहिए। The check, draft, etc. received through post should be signed as negotiable. तो post के द्वारा जो भी check मिले, अगर वो cross नहीं, तो उसको responsible official cross कर देना चाहिए। Then much case should not be held by the cashier. Cashier के पास ज्यादा केस मत रखो, जो डेली की रिक्वायरमेंट है उतनी केस उसके पास मेंटेन होनी चाहिए। A system should be created by which case, draft, check, etc. received on the previous day should be deposited in the bank as soon as it opens. तो previous day में जितने भी केस चेक ड्राफ्ट भी है तो वो next day में बैंक में डिपॉजिट हो जाने चाहिए, ऐसे सिस्टम इंप्लीमेंट करो। Then number 7, big difference is found between the date of receipt of cash and depositing it with the bank. Then clarification from the cashier should be sought. Suppose एक दिन में कहीं से amount received हुई है 40,000, whereas in bank amount deposited is 20,000. It means 20,000 का gap हुआ। तो ये 20,000 का gap क्यों हुआ? इसका clarification cashier के पास से लेना चाहिए। Then number 8, at certain interval bank balance sheet should be prepared. तो bank की balance sheet भी prepare होनी चाहिए कि भाई bank में हमने कितना deposit किया, कितना withdraw किया, हमारी जो balance है वो bank balance के साथ match होनी चाहिए। If there is a difference, तो bank reconciliation statement prepare करना चाहिए।
तो अगर आपका ट्रैवलिंग सेल्समैन कनेक्शन करता है और वहीं पे वहीं रिसीव देता है, तो यहाँ पर ज्यादा सावधानी बरतनी चाहिए। इशू इसी रिसीव से ट्रिपली, तो देखो ऐसे कैशियर को ट्रिप्लीकेट मतलब तीन कॉपी में रिसीव इश्यू कर दीजिए। वन रिसीव शुड बी इश्यूड टू द पर्सन हु हैज मेड पेमेंट। तो जिस पर्सन ने हमको पेमेंट दिया है कॉपी उसको देंगे। सेकंड कॉपी शुड बी डिस्पैच डायरेक्टली टू द ऑफिस एंड थर्ड वन इज देन नंबर 10 फॉर द गेस्ट सच अ सिस्टम शुड बी अडॉप्टेड दैट एवरी गेस्ट सेल इज डन बाय मीनिंग इन। तो अगर आपके यहां गेस्ट सेल होता है तो गेस्ट सेल कैसे होना चाहिए, उसका बिल बना। इट शुड बी चेक आफ्टर द कस्टमर मेक पेमेंट एज पर बिल दैट डिलीवरी मैन इश्यू गुड्स एज पर द पेइंग। ऑटोमेटिक प्रोसीजर शुड बी यूज्ड टू द पॉसिबल एक्सटेंट व्हाइल एक्सेप्टिंग द गेस्ट सेल्स पेमेंट नोटिंग इट डाउन एंड पेइंग द अकाउंट। तो जब भी आपको कैश सेल्स के पैसे मिलते हैं तो उसका रिकॉर्डिंग करने के लिए एक पॉसिबल ऑटोमेटिक मशीन जो है वो होना चाहिए। देन नंबर 12 इट शुड बी वेरीफाइड वेदर द गुड्स परचेस्ड बाय कैश एंड सोल्ड बाय कैश आर प्रॉपर्ली एंटर्ड इन टू स्टॉक रजिस्टर और नॉट। देन नंबर 13 द अथॉरिटी टू इनकर एक्सपेंस शुड नॉट लाई विद द कैशियर। एक्सपेंस करने की अथॉरिटी कैशियर को नहीं होनी चाहिए but with the responsible official. The cashier should not have any right to check the books of accounts or not the entries in it. Because if he has embezzled some cash, then he may make change in the register. तो वो register में change कर सकते हैं, then it becomes difficult to detect fraud. तो इसके बाद में ये fraud detect करना becomes difficult. Then 15, in big organization and industry, while paying salary and labor charge, there should be effective internal check system so that labor and salary money cannot be embezzled and only the proper person gets the amount. Then accounts and entries of discount, bad debts, payment made to the creditor with discount, bad debts should be properly made. And last one, at certain time interval the bills payable, payment receivable should be verified from the creditors and debtors. So after certain time interval bills receivable, bills payable, creditor, debtor, so you don't know the balance you have to verify on each balance. We should write a letter to them confirming the balance and we should check the debt balance with our accounts that it crossed any was. Chalo, thank you.